अस्सलाम वालेकुम। आज हम M10 का रिव्यू करने जा रहे हैं। जिस भाई को भी M10 चाहिए हो तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकता है। बेहतरीन क्वालिटी में मौजूद है मेरे पास। और आज मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ कि इसमें क्या क्या चीज़ें हैं और क्या लुक है इसका। चलिए भाई शुरू करते हैं। ये इसका डब्बा है, ये हमने खोला, ठीक है। इसके अंदर ये लुक है, ये इसका लुक है। इसके अंदर जो है मैनुअल बुक है, ये इसकी मैनुअल बुक है, ठीक है। और इसका डेटा केबल है और चार जो है ये रबड़ है इसकी, एयरबड्स की, ठीक है। ओवरऑल इसका ये लुक है, ये देखिए, ये आपको लगा के दिखाते हैं। जिस भाई को भी चाहिए हो वो मेरे व्हाट्सएप नंबर पे रब्ता कर सकता है। कैश ऑन डिलीवरी उसको मिल जाएगी, ठीक है। ये इसका ओवरऑल लुक है, बेहतरीन चीज़ है। बेहतरीन साउंड है। अच्छा, ये जो है इसकी, यहाँ से आप मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। पावर बैंक लगा हुआ है इसमें 2000 mAh का, और यहाँ से ये चार्ज होगा। इसको चार्ज करने के लिए यहाँ से चार्ज करेंगे, ठीक है। और ये मुकम्मल टच स्क्रीन है, टच वाली है। इसको आप दोनों निकालें और इसको 2 सेकंड 3 सेकंड के लिए प्रेस करके रखें, ये खुद ब खुद ऑफ हो जाएंगी, ठीक है। और ये बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी में मौजूद है मेरे पास। ये देखें, ये बन हो गई है, एक तो बन हो गई है, ये दूसरी भी थोड़ी देर में भी बन हो जाएगी, ठीक है। जिस भाई को भी चाहिए हो तो वो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकता है और उसको ये कैश ऑन डिलीवरी मिल जाएगी। ये बन हो गई है, इसको आप चार्जिंग भी लगा दें। आप इधर चार्जिंग उठा लीजिए, ये भी बन हो गई है, इसको आप चार्जिंग उठाएं। ठीक है भाई, ये देखें इसका ओवरऑल लुक है। आपको करके दिखा देता हूँ। जिस भाई को भी चाहिए मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूँगा, व्हाट्सअप नंबर, तो वहाँ से वो ऑर्डर कर सकता है। कैश ऑन डिलीवरी है। दराज पे भी मिल जाएगी, दराज पे भी मेरा स्टोर अवेलेबल है। मैं दराज का लिंक भी डाल दूँगा। जिस भाई को दराज से ऑर्डर करनी है वो दराज से भी ऑर्डर कर सकता है, ठीक है सर। बहुत शुक्रिया भाई।